Hi you all, welcome and welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing great and आपकी तबीयत वगैरह ठीक है क्योंकि वेदर बहुत गंदा ट्रांजिशन हो रहा है. How is the weather in your city? Let me know in the comments below. पुणे में तो बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है. It feels like sun is soaking all the energy. Like दिन में बाहर जाने का मन ही नहीं करता है. The rays are so harsh and like we can't control that. But what we can control is that वो rays कितना अपन को harm कर पाती है. So we can use sunscreen, we can reapply sunscreen after every 2 hours, we can cover our faces. Like मेरे डर्मेट मुझे बोला करते हैं जब भी बाहर जाओ फेस पूरा कवर करके जाओ, सन ग्लासेस लगा के जाओ, चाहिए तो हैट लगा के जाओ. यू शुड कवर योर एंटायर फेस व्हाइल गोइंग आउट इन दिस समर्स. बहुत ज्यादा गंदी गर्मी है. इट्स सेड दैट सन डैमेज कॉसेस अर्ली साइंस ऑफ एजिंग, ड्राई स्किन, सनबर्न and skin cancer too. I know for a fact that most people don't apply sunscreen because they don't enjoy the process of applying and reapplying sunscreen because वो बहुत weird लगता है उनको fragrance में and texture में. skin बहुत oily हो जाता है या वो बहुत heavy लगता है उनको face पे जो भी उन्होंने products try किए हैं, या तो वो बहुत गंदा white cast देता है. So for myself also it took a lot of testing of products and I had to use a lot of products to come to a point that which sunscreen I like the most and then I buy again and reapply it again. So for today's video we have a new sunscreen from a very famous brand, Chic Nutrix. It's called the Block Lightweight Sunscreen. Naam mein hi lightweight hai, socho kitna lightweight hoga. It has SPF 45 PA++++. This is what the sunscreen looks like. It's 35 ml sunscreen. I have already used this yahan tak. Like I have used it अच्छे से and then I am here giving my review and thoughts about it. So first talking about the main ingredients of this sunscreen, which is niacinamide and adenosine. Apart from that, it also has titanium dioxide and zinc oxide जो कि SPF filters होते हैं. You all know that niacinamide helps a lot to calm down the irritated skin, to calm down the acne, to calm down the redness of the skin. Apart from the calming of acne, it also provides a very very good hydration to the skin. And adenosine helps to restore the skin barrier and promotes cell regeneration. It's absolutely suitable for all the skin types. I lie in combination to oily skin type person and कभी कभी skin मेरा dry हो जाता है. एंड सारे फेजेस में मैंने ये सनस्क्रीन को अप्लाई किया है. मुझे कभी ये सनस्क्रीन की वजह से और ड्राई नहीं लगा या मुझे कभी सनस्क्रीन की वजह से और ऑयली नहीं लगा. हाँ, जब आप लगाते हो तो आपको थोड़ा एक ऑयली फिनिश आता है बट वो सेटल डाउन हो जाता है विद इन 5 मिनट्स इटसेल्फ एंड योर स्किन इज बैक टू नॉर्मल. नॉट लाइक अदर सनस्क्रीन जहाँ पे वो ग्लोई फिनिश रह जाता है. सो इट इज गुड फॉर द पीपल हु हैव कॉम्बिनेशन टू ऑयली स्किन टाइप पर्सन ऑल्सो. सो आई विल बी शोइंग अ लाइव डेमो. I have taken 3 fingers of sunscreen. It's very very lightweight and it has a little fragrance, like बहुत ही light fragrance है, उससे आपको इतना कुछ trigger नहीं होगा. Now let's apply the sunscreen. So I'll show you the close up. You need to apply sunscreen on your neck as well. Like उसे तो आप miss कर नहीं सकते वरना यहाँ पूरे wrinkles रह जाएंगे आपके. इट्स सो लाइट वेट. आपको इसको लगाने में ना बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि आप अपने स्किन पे प्रेशर दे रहे हो जो आपको दूसरे सनस्क्रीन से कहीं ना कहीं फील होता है. एंड इट हैज ब्लेंडेड. आई रियली फील द सनस्क्रीन इज वेरी वेरी हाइड्रेटिंग. इफ यू आर समवन हु इज डीलिंग विद ड्राई स्किन ऑल्सो, इट्स अ वेरी गुड सनस्क्रीन बिकॉज आपको ये एकदम मॉइस्चराइजिंग करा हील देगा. एंड इफ यू आर अ वेरी ऑयली स्किन पर्सन देन वॉट यू कैन डू इज यू कैन स्किप द मॉइस्चराइजर एंड जस्ट यूज द सनस्क्रीन एज इट इज. तो भी ये बहुत अच्छे से वर्क करेगा क्योंकि पूरा हाइड्रेटिंग पावर तो नाइसिनामाइड की वजह से आ ही रहा है. यू कैन सी द सनस्क्रीन इज ब्लेंडेड. मेरा स्किन रेड हो रहा है क्योंकि मेरा स्किन बहुत ज्यादा सेंसिटाइज है. एंड देर इज नो व्हाइट कास्ट एट ऑल. जो ये थोड़ा ऑयली फिनिश है वो चले जाएगा. माई स्किन फील्स वेरी वेरी हाइड्रेटेड बाई अप्लाइंग द सनस्क्रीन. यू कैन सी द सनस्क्रीन इज ब्लेंडेड सो ब्यूटिफुली. कोई व्हाइट कास्ट नहीं है एंड जो ऑयलीनेस दिख रहा था एज आई सेड वो चले जाएगा, पूरा चले गया है. नाउ माई स्किन इज बैक टू नॉर्मल फिनिश जैसे मुझे लगता है. वो कोई ग्रीसी या कोई हैवी फील नहीं हो रहा है मुझे. एंड आप इजीली इसको रीअप्लाई भी कर सकते हो तो भी आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं जाएगा. पीलिंग का भी मुझे प्रॉब्लम ऐसा तो नहीं हुआ है अभी तक. मेरा सनस्क्रीन ऑलमोस्ट फिनिश होने को आया है. शो यू द टेक्सचर ऑन हैंड ऑल्सो. इट्स वेरी लाइट वेट, नॉन ग्रीसी,
very gentle on skin, does not feel heavy and no white cast, no greasiness. As I'm rubbing also like it's feeling like it's just water. Bahut hi serum consistency wala hai iska. So this is made from Korea for specially Indian skin and it is absolutely silicone and paraben free. विटामिन डी का एब्जॉर्प्शन ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है. सो स्पेशली आई हैव पीसीओडी एंड पीसीओएस एंड सबको ही इन जनरल ह्यूमंस को विटामिन डी हम आजकल बहुत कम लेते हैं. हमारे पेरेंट्स या हमारे ग्रैंडफादर्स वगैरह ही लेते थे. तो करते भी ना तो इट इज वेरी नेसेसरी फॉर देम ऑल्सो टू अप्लाई सनस्क्रीन एंड देन सिट इन द सन बिकॉज डायरेक्ट आप सनरेज अगर ले रहे हो ना तो वो बहुत गंदा हो जाएगा आपके स्किन के लिए. बहुत आगे जाके डैमेजेस होंगे, अभी आपको उतना नहीं समझ आएगा. सो दिस सनस्क्रीन एक्ट्स एज अ मॉइस्चराइजर टू फॉर ऑयली स्किन. लाइक आप चाहिए तो आप इसको स्किप कर सकते हो एंड देन जस्ट यूज द सनस्क्रीन. नाउ कमिंग टू द कंक्लूडिंग पॉइंट्स टॉकिंग अबाउट माई एक्सपीरियंस अबाउट दिस प्रोडक्ट. सो आई हैव एब्सोल्युटली लव दिस प्रोडक्ट. लाइक मैंने इस सनस्क्रीन को कितना अप्लाई किया है, पूरा हफ्ता से ज्यादा मैंने इसको यूज किया है. रीअप्लाई भी किया है मैंने सनस्क्रीन के साथ, मुझे कोई प्रॉब्लम फेस नहीं हुआ है. बट वन पॉइंट दैट इट्स प्राइस इज 895 rupees विच आई थिंक इज नॉट प्रेटी अफोर्डेबल कंसिडरिंग द क्वान्टिटी वी गेट, बट द क्वालिटी इज सुपर. सो आई एम नॉट कम्प्लेनिंग अबाउट दैट, बट स्टिल फॉर सम पीपल इट्स नॉट अफोर्डेबल. सो हैव अ गुड न्यूज फॉर यू. शीक न्यूट्रीसेक्स टर्निंग 4 They'll have some running offers on the website which is mentioned here. आपको वेबसाइट से भी ऑफर मिल जाएगा एंड आपको मेरे कूपन कोड से भी और ज्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा. डोंट मिस इट एंड डू ट्राई दिस प्रोडक्ट आउट. लिंक विल ऑल्सो बी गिवन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, सो प्लीज चेक दैट आउट. आई थिंक यू शुड डेफिनेटली ट्राई दिस सनस्क्रीन वंस बिकॉज द क्वालिटी इज सुपर्ब. लाइक आपको ना सनस्क्रीन यूज करने में बहुत मजा आएगा. प्राइस इज 895 rupees एज आई मेंशन, बट यू कैन यूज माई कूपन कोड विच विल बी मैंशन हियर एंड यू कैन अवेल इट फॉर ₹850. अभी और ज्यादा सेल्स एंड ऑफर्स चल रहे हैं वेबसाइट पे. टॉकिंग अबाउट माई एक्सपीरियंस ऑफ द प्रोडक्ट, इट हैज बीन रियली अमेजिंग. लाइक आई हैव अप्लाइड एंड रीअप्लाइड द सनस्क्रीन एंड आई हैव नॉट फेस्ड एनी प्रॉब्लम. नो पिलिंग, नो ग्रीसीनेस, नो व्हाइट कास्ट, नो इरिटेशन ऑन माई स्किन, इवन दो माई स्किन वॉज वेरी वेरी इन्फ्लेम्ड. बट मुझे स्किन में कुछ सनस्क्रीन की वजह से तो प्रॉब्लम नहीं फेस हुआ है. सो इट्स वेरी सेफ टू यूज एंड यू कैन जस्ट ट्रस्ट ऑन मी एंड बाय दिस सनस्क्रीन. अपार्ट फ्रॉम स्किन केयर दे हैव सम वेलनेस एंड हेल्थ प्रोडक्ट्स ऑल्सो विच यू कैन डेफिनेटली ट्राई इफ यू वॉन्ट टू. आई होप यू फाउंड दिस रिव्यू हेल्पफुल एंड यू लाइक दिस प्रोडक्ट एंड यू वुड वॉन्ट टू ट्राई दिस ब्रांड आउट. इफ यू हैव एनी अदर डाउट्स अबाउट दिस सनस्क्रीन यू कैन डेफिनेटली गो अहेड एंड राइट इन द कॉमेंट सेक्शन. आई विल बी हैप्पी टू क्लियर दम आउट एंड प्लीज लेट मी नो आपको ये वीडियो कैसा लगा. एंड अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना एंड अपने दोस्तों को शेयर भी कर देना. आई सी यू इन अनदर वीडियो वेरी सून. टिल देन बाय गाइस.